نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تزلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دعوت میں بلایا گیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دستی کا گوشت پیش کیا گیا جو کہ آپ کو پسند تھا۔ وہ کھانا کھانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حاضرین کو یہ فرمایا کہ قیامت والے دن میں تمام لوگوں کا سردار ہوں گا، اور پھر آپ نے بتایا کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو ایک چٹیل میدان میں جمع فرما دیں گے اور سورج کو انتہائی قریب کر دیا جائے گا، لوگ اس دن کی شدت، گھبراہٹ اور سورج کی گرمی کی وجہ سے پریشان ہوں گے اور ایک دوسرے سے کہیں گے کہ اس مشکل سے نکلنے کا کیا راستہ ہے، اس شدت سے، اس گھبراہٹ سے ہم کیسے باہر نکلیں، اور پھر وہ لوگ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، کہا جائے گا کہ تم آدم کے پاس جاؤ اور ان سے کہو، لوگ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور آدم علیہ السلام سے کہیں گے کہ آدم علیہ السلام اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ حساب و کتاب کو قائم کریں، ہمارے لیے اس مشکل کو ختم کریں۔ آدم علیہ السلام لوگوں کی بات سن کر کہیں گے کہ لوگوں، آج اللہ تعالیٰ جتنا غصے میں ہے اس سے پہلے کبھی اتنے غصے میں نہیں تھا، اور آج کے بعد بھی اللہ تعالیٰ اتنے زیادہ غصے میں نہیں ہوگا، مجھے تو اپنی فکر پڑی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے منع کیا تھا اس درخت کے پاس جانے سے اور میں اس درخت کے پاس چلا گیا، تو تم کسی اور کے پاس جاؤ، میں کچھ نہیں کر سکتا، تم نوح کے پاس چلے جاؤ۔ وہ لوگ نوح کے علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور نوح سے کہیں گے، نوح علیہ السلام آپ اللہ تعالیٰ کے پہلے رسول ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، درخواست کریں کہ اس مشکل سے ہمیں نکالا جائے۔ نوح علیہ السلام بھی لوگوں کو یہی بات کہیں گے کہ لوگوں، آج اللہ تعالیٰ انتہائی شدید غصے میں ہے، اتنے غصے میں ہے کہ اس سے غصے زیادہ غصے میں پہلے نہ تھا اور نہ آج کے بعد ہوگا، مجھے تو اپنی فکر پڑی ہے، مجھے اللہ تعالیٰ نے ایک دعا کی اجازت دی تھی اور وہ دعا میں نے اپنی امت کے لیے کر لی تھی، میں اس معاملے میں تمہارے کسی کام نہیں آ سکتا، تم یوں کرو کہ تم ابراہیم کے پاس چلے جاؤ۔ لوگ ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور ابراہیم علیہ السلام سے کہیں گے کہ ابراہیم، آپ دنیا میں اللہ کے خلیل، آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مشکل سے نکال دیں، اور ابراہیم علیہ السلام بھی ان کو یہی کہیں گے کہ لوگوں، آج اللہ تعالیٰ شدید غصے میں ہے،
इतने गुस्से में है कि इससे पहले इतने गुस्से में कभी नहीं थे और इससे बाद इसके बाद भी इतने गुस्से में कभी नहीं होंगे। मैं तो अपने उन खताओं की वजह से परेशान हूँ जो मैंने दुनिया में 3 झूठ बोले थे। तुम यूँ करो कि तुम किसी और के पास जाओ, मुझे तो आज अपनी फ़िक्र है, तो मूसा के पास चले जाओ। लोग मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, मूसा अलैहिस्सलाम से कहेंगे मूसा आप कलीमुल्लाह हैं, आप अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारी इस मुश्किल को आसान कर दें। और मूसा अलैहिस्सलाम भी बंदों से यही कहेंगे कि ए लोगो, आज अल्लाह ताला शदीद गुस्से में है, इतने गुस्से में है कि इससे ज़्यादा गुस्से में पहले कभी नहीं आए और आज के बाद भी कभी नहीं होंगे। मेरे अंदर हिम्मत नहीं है कि मैं अल्लाह से ये बात करूँ, मुझसे तो ख़ुद एक ऐसे शख्स का कत्ल हो गया कि जिसके बारे में अल्लाह ने मुझे हुक्म नहीं दिया था, मैं अल्लाह के पास नहीं जा सकता, मुझे तो आज अपनी फ़िक्र पड़ी है, तुम ईसा के पास चले जाओ। लोग ईसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और ईसा अलैहिस्सलाम से भी यही कहेंगे, और ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे कि लोगों आज अल्लाह ताला शदीद गुस्से में है, इससे ज़्यादा गुस्से में ना पहले कभी थे ना आज के बाद होंगे, मुझे तो अपनी फ़िक्र पड़ी है, नफसी नफसी, मैं कुछ नहीं कर सकता, तो मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले जाओ। और लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएंगे और उनको भी जाकर अपनी दरख्वास्त पेश करेंगे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मैं चल पड़ूंगा और अल्लाह के अर्श के साए के नीचे जाकर, अल्लाह के अर्श के नीचे जाकर अल्लाह ताला को के लिए सजदा में गिर जाऊंगा, और फिर उस दिन अल्लाह ताला मुझे ऐसी अपनी सना और तारीफ़ सिखाएंगे कि मैं उस सना और तारीफ़ से जो पहले कभी मैंने नहीं की, किसी को नहीं सिखाई गई, मैं उससे अल्लाह ताला की सना और तारीफ़ बयान करूँगा और मैं अल्लाह के आगे सजदे में गिरा रहूँगा और अल्लाह की तारीफ़ बयान करता रहूँगा। और फिर अल्लाह ताला मुझे कहेंगे इरफा रासक, उठाओ अपने सर को, सल सवाल करो तो उता तुम्हें दिया जाएगा। और फिर मैं अल्लाह ताला से सवाल करूँगा, अपनी उम्मत के लिए सिफारिश करूँगा। तमाम अंबिया, तमाम रसूल, उलुल अज़म रसूल भी उस दिन नफसी नफसी कर रहे होंगे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मती उम्मती कर रहे होंगे। अल्लाह के नबी सल्लम का ये मकाम है तमाम अंबिया के सामने, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हम सब जानते हैं कि अल्लाह के नबी नबी आखिरी उज़्ज़मा है, अल्लाह के नबी ख़ातिमुन नबीयीन है, अल्लाह के नबी और रसूल है, मासूम अनिल ख़ता है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों में सबसे पहले जन्नत में दाखिल होने वाले हैं। ये सारे एजाजात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ुद भी पता थे। ये वाक़िया भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद अपने सहाबा को सुना रहे हैं कि उस दिन कोई नबी कोई रसूल किसी के काम नहीं आएगा और तमाम दुनिया के लोग मेरे पास आएंगे और मैं अल्लाह के आगे सजदे में गिरकर उनके लिए दुआ करूँगा। ये सारा मकाम अल्लाह के नबी का है, सारे एजाजात अल्लाह के नबी के हैं। लेकिन जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक़्त आता है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीद बुखार में है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खड़ा होकर चला नहीं जा रहा, उस हालत में भी जब मस्जिद में नमाज का वक़्त होता है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के कंधों पर हाथ रखकर ज़मीन पर घिसटते हुए नमाज के लिए मस्जिद तशरीफ ले जाते हैं। क्यों? क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं कि अल्लाह के नबी जानते हैं कि एक मुसलमान और काफिर के दरमियान जो फ़र्क है, जैसा कि अल्लाह के नबी ने अपनी हदीस फरमाया इन नबीन रजुली वल कुफरी व शिरकी तरकुस सला, कि जो फ़र्क है एक इंसान और एक काफिर और मुशरिक के दरमियान वो नमाज के छोड़ देने का है। कोई भी इंसान जो मुसलमान हो, जो अल्लाह का बंदा हो, नमाज को तर्क नहीं कर सकता, वो नमाज को तर्क नहीं कर सकता। ये नमाज दीन का सुतून है, ये नमाज एक मुसलमान की पहचान है, ये उसका इम्तियाजी एक ऐसा वसफ़ है कि जिससे पता चलता है कि ये शख्स एक मुसलमान है और ये शख्स अल्लाह का बंदा है। ये नमाज के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुब्बिबा इलैकुम दुनियाकुम, तुम्हारी दुनिया में से मेरे लिए महबूब कर दी गई अन्निसा व तीब, औरतों की मोहब्बत और खुशबू की मोहब्बत, व सलातु कुर्रतु आइन, और नमाज मेरी आँखों की ठंडक है। यह नमाज अल्लाह के नबी सल्लम की आँखों की भी ठंडक है और यह नमाज अल्लाह के नबी सल्लम की रूह की भी ठंडक है। इसीलिए अल्लाह के नबी बिलाल रज़ी अल्लाह को हुक्म देते थे अरहना या बिलाल, अरहना या बिलाल, बिलाल अजान दो और अजान देकर हमें राहत पहुँचाओ, हमें राहत पहुँचाओ बिलाल, अजान दो, हम अल्लाह के आके क़याम करेंगे, खड़े होंगे। आज इस नमाज की अहमियत का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि आज अगर नामूस रिसालत पर कोई बात आ जाए
नामों से रिसालत पर कोई बात आ जाए तो उम्मत खड़ी हो जाती है, सारी दुनिया में जुलूस निकलते हैं। अल्लाह के नबी सल्लम के ऊपर कोई कॉन्फ्रेंस हो जाए तो रात भर लोग खड़े हो जाते हैं और जो आप कहें करने को तैयार हो जाते हैं, और दावे आप हमसे जितने करा लें उसके लिए भी हम तैयार हैं। लेकिन वो चीज़ जो अल्लाह के नबी सल्लम की आँखों की ठंडक, वो चीज़ जो अल्लाह के नबी सल्लम की रूह की ठंडक, और वो चीज़ जो अल्लाह के नबी सल्लम के इस तमाम मकाम पर फाइज होने के बावजूद अल्लाह के नबी सल्लम के लिए करना ज़रूरी थी, उसकी हमारी आज अहमियत और मकाम ये है कि आज आप अपनी नमाजों में नमाजियों की तादाद देख लीजिए। होना तो ये था कि कोई शख्स ये कहता कि भाई हुब्बे रसूल पे कॉन्फ्रेंस है, मैं मसरूफ़ नहीं आ सकता, कोई गुनाह नहीं है उसके ऊपर, कोई गुनाह नहीं है उसके ऊपर, नफली काम है। उसको कहा जाता कि भाई आज हुब्बे रसूल के ऊपर मार्च है, आज हुब्बे रसूल के ऊपर जुलूस है, जाना चाहिए ताकि लोगों को, दुनिया को बताएं कि भाई हम अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाले हैं, जाना चाहिए। लेकिन अगर वो ये कहे कि मैं नहीं जा रहा, मेरा दिल चाहता है सोने को, मैं नहीं जा रहा, मेरा दिल चाहता है मैं अपने घर पे रहूं, मैं नहीं जा रहा, मुझे गर्मी लगती है, मैं नहीं जा रहा, मुझे अपने काम पर जाना है, मैं नहीं जा रहा, उस पर कोई गुनाह नहीं। लेकिन वही शख्स जो मार्च में भी जाता है, जो जुलूस में भी जाता है, जो रात को उठकर कॉन्फ्रेंस भी अटेंड करता है, वो फजर की नमाज में नहीं होता, वो ईशा की नमाज में नहीं होता, वो बाकी नमाजों में नहीं होता। और ये बात मैं उस शख्स के लिए नहीं कर रहा जो इस वक्त मस्जिद में मौजूद नहीं है, मैं ये सारी बातें आप तमाम अफराद और सबसे पहले अपने लिए कर रहा हूँ जो हम सब यहाँ मौजूद हैं। जितनी तादाद इस वक्त नमाज शुरू होने से 15-20 मिनट पहले इस वक्त है, ये बाकी नमाजों में कहाँ होती है। छोड़ दीजिए उम्मत के 99.99% लोगों को और उम्मत के 0.00001% की बात कर लीजिए, बल्कि उससे भी कम की जो यहाँ मौजूद है। सहाबा कराम रिजवान अलैहिम अजमाइन के लिए तो ये नमाज का सवाल एक ऐसा सवाल था, एक नमाज की फिक्र एक ऐसी फिक्र थी जिसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि अगर आज दुनिया के लोगों के सामने बात की जाए, मुसलमानों के सामने, कि दज्जाल आने वाला है, तो हम फौरन कहेंगे कहाँ से आ रहा है, कैसा होगा, किस कौम से होगा, क्या वो मक्का में होगा, क्या वो मदीना में होगा, कैसे पता चलेगा, जाएगा नहीं जाएगा, सारी बातें हमको पता है। लेकिन सहाबा किराम की फिक्र क्या थी? सहाबा किराम की फिक्र ये थी जब अल्लाह के नबी ने उनको ये बताया कि दज्जाल आएगा, दज्जाल को अल्लाह ताला खैरात देंगे, वो जब चाहेगा बारिश बरसाएगा, जहाँ चाहेगा बारिश को बंद कर देगा, दज्जाल आएगा लोगों को चाहे कत्ल कर देगा, अल्लाह ताला उसको ताकत देंगे, लोगों को दोबारा ज़िंदा कर देगा। वो दज्जाल जब आएगा तो उसका पहला दिन 1 साल के बराबर होगा, उसका दूसरा दिन 1 महीने के बराबर होगा, उसका तीसरा दिन 1 हफ्ते के बराबर होगा, और दज्जाल दुनिया में 40 दिन के लिए आएगा, उसके बाकी 37 दिन हमारे 37 दिनों के बराबर होंगे। अल्लाह के नबी से सहाबा ने पूछा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस दिन हम नमाज कैसे पढ़ेंगे जब एक दिन उसका 1 साल के बराबर होगा? ये सवाल नहीं किया कहाँ से आएगा, किस कौम से होगा, कहाँ रहता है, क्या क्या करेगा, बल्कि फौरन जब अल्लाह के नबी ने यह बताया कि 1 दिन 1 साल के बराबर होगा, तो पहला सवाल अल्लाह के नबी सल्लम, हम नमाज कैसे पढ़ेंगे? और आपने फरमाया, तुम अंदाजे से नमाज पढ़ना, तुम अंदाजे से नमाज पढ़ना। और शायद आपके दिल दिमाग में सवाल आए कि अंदाजे से नमाज कैसे पढ़ेंगे, तो अंदाजे से भी नमाज पढ़ी जा सकती है, जब वक्त आएगा तो उलमा ये फैसला कर लेंगे। जैसा कि आज दुनिया के उन ममालिक में जहाँ पे 4 महीने 6 महीने सूरज ही रहता है और 4 महीने 6 महीने सिर्फ चांद ही अंधेरा ही रहता है, वो लोग भी नमाजें पढ़ते हैं दिन में 5 वक्त की। सहाबा की फिक्र देखें आप, सहाबा इसीलिए तो सहाबा थे, सहाबा इसलिए सहाबा नहीं थे कि वो सिर्फ अल्लाह के नबी के दौर में पैदा हो गए, सहाबा इसलिए सहाबा नहीं थे कि उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लिया, सहाबा इसलिए सहाबा थे कि उनका ईमान ऐसा था, उनका ईमान ऐसा था। और ये नमाज इतनी अहम है कि ये नमाज इंसान को किसी हाल में माफ़ नहीं है। इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो, उनको बवासीर की शिकायत थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, कहा कि अल्लाह के सल्लम, मैं नमाज कैसे पढ़ूँ, मुझे बीमारी है, मुझे बवासीर की शिकायत है। अल्लाह के नबी फरमाया, सल्ली क़ाइमन, नमाज खड़े होकर पढ़ो, और अगर खड़े होकर नहीं पढ़ सकते तो जा लिसन बैठ के पढ़ो, और अगर बैठ के भी नहीं पढ़ सकते तो अला जंबिन पहलू में पढ़ो, नहीं लेट के पढ़ो।
नमाज किसी सूरत में माफ़ नहीं है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि अगर तुम खौफ की हालत में हो, तुम सवार हो, तुमने नमाज पढ़नी है। इसीलिए सलातुल खौफ के बाद भी मुहद्दिसीन ने नमाज अपनी हदीस की किताबों में किताबुस सलात के अंदर कायम की है। इंसान सफ़र में हो, उसको अल्लाह ताला ने तख़फीफ़ दे दी, रियायत दे दी। इंसान बीमारी पर हो, खड़े होके पढ़े, खड़े होकर नहीं पढ़ सकता बैठ के पढ़े, बैठ के नहीं पढ़ सकता लेट के पढ़े, लेट के नहीं पढ़ सकता इशारे से पढ़े। नमाज किसी सूरत में माफ़ नहीं है। जब अल्लाह के नबी को माफ़ नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हमें कैसे माफ़ होगी? अल्लाह के नबी सल्लम तो उन तमाम एजाजात, तमाम चीज़ों को जानने और मानने के बावजूद हम में से कोई कह सकता है कि वो लाजमन जन्नत में जाएगा? कोई भी नहीं कह सकता। हम में से तो कोई किसी इंसान के बारे में भी नहीं कह सकता, बल्कि ये मना कर दिया गया कि तुम मुअय्यन तौर पर किसी को बोलो कि ये शख्स जन्नती है, शख्स जहन्नमी, हमें नहीं पता। हो सकता है उसने आखिरी वक्त में तौबा कर ली हो, और हो सकता है कि उसने आखिरी वक्त में कोई कलमा कुफर कह के वो चला गया हो, हमें नहीं पता। हम उसके लिए दुआ कर सकते हैं, हम उसके लिए अच्छा गुमान कर सकते हैं बस। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो पता था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो होंगे जो जन्नत का दरवाज़ा खटखटाएंगे और जन्नत का फरिश्ता पूछेगा कौन, और अल्लाह के नबी कहेंगे मोहम्मद, मैं मोहम्मद हूँ, दरवाज़ा खोलो, और जन्नत का दरवाज़ा खोला जाएगा। ये सारी चीज़ें यकीनी तौर पर जानने और मानने के बावजूद भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए घिसटते हुए जा रहे हैं और नमाज पढ़ रहे हैं। और देख लीजिए, जान लीजिए कि जिस शख्स, जब शख्स कोई शख्स इंतकाल कर रहा होता है, तो उसकी ज़िंदगी में का जो निचोड़ होता है, उसकी ज़िंदगी की जो आखिरी ख्वाहिश होती है, उसको हम कहते हैं अपनी ज़बान में वसीयत। और सबसे आखिर में करता है कि बेटा मेरा आखिरी वक्त आ गया, मेरा बेटा मेरी बेटियों का ख्याल रखना। बाप बच्चों से कहता है अपने, अगर उसको शऊर होता है, बेटा देखो आपस में मत लड़ना। बेटा देखो, अगर कोई मोमिन होता है तो कहता है बेटा मैंने फला का कर्ज लिया हुआ है, फला की देनदारी है, फला की अमानत है, वो उसको पहुँचा देना, वो उसको अदा कर देना। और जो शख्स अल्लाह का खौफ रखता है तो इन तमाम मामलात को कहीं लिख कर भी रखता है ताकि मेरे बाद, मेरे जान बाद वालों को पता चल जाए ये मामलात मेरे देने के हैं, ये मामलात मेरे लेने के हैं। ये सब करता है वो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे अली ने फरमा दें जो आखिरी अल्फाज हैं, अब आप समझ लीजिए कि वो अल्लाह के नबी के आखिरी अल्फाज हैं, कितने अहम अल्फाज होंगे वो। और अल्लाह के नबी के आखिरी अल्फाज क्या हैं? अस्सला वमा मलकत ईमानुकुम। नमाज, नमाज और वो तमाम अफराद और लोग जो तुम्हारे हाथ के नीचे हैं, तुम्हारी औलाद, तुम्हारी बीवियाँ, तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे मुलाजमी, तुम्हारे गुलाम, ये सब। लेकिन यहाँ हमारा मौजू है नमाज। अब आप सोचिए कि अल्लाह के नबी सल्लम की वसीयत है हम मुसलमानों को, तमाम उम्मत मुस्लिमा को, तमाम इंसानों को क्या वसीयत है? आपके बाप की वसीयत हम कहते फिरते लोग, मैंने भी सुना, आपने भी सुना होगा, अब्बा जी वसीयत करके गए थे ये पूरी करनी, हमारे अब्बा की आखिरी ख्वाहिश थी ये काम करना, कहते कि नहीं कहते लोग? और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी ख्वाहिश, आखिरी वसीयत, आखिरी नसीहत, आखिरी ताकीद, अस्सला वमा मलकत ईमानुकुम। और आप सोचिए, सिर्फ इतना ही तसव्वुर कर लीजिए कि क़यामत वाले दिन हम अल्लाह के नबी सल्लम के सामने खड़े हों और अल्लाह के नबी हमसे पूछे कि मेरे उम्मती, मैंने तुमको एक वसीयत की थी इस दुनिया से जाते हुए कि नमाज मत छोड़ना, नमाज मत तर्क करना, नमाज में कोई कमी और सुस्ती ना करना, और हम क्या जवाब देंगे? अल्लाह के नबी सल्लम बहुत थक जाते थे, रात को बड़ा देर तक दोस्तों में बैठते थे, खाला के बेटे की शादी थी तो 2 बजे रात को आए, सुबह फजर में नहीं उठ सके। अल्लाह के नबी कारोबारी मसाइल इतने, आपको नहीं पता पाकिस्तान में महंगाई कितनी थी, ये जवाब दे सकते हैं अल्लाह के नबी? जितने मुश्किल हालात, जितनी तकालीफ, जितनी आजमाइशें अल्लाह के नबी सल्लम उनके सहाबर पर आई, हम तो सोच भी नहीं सकते, हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। उसमें से 1% भी हम पर आ जाए तो शायद हम ईमान छोड़ के चले जाएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मौके पे अपने सहाबा के साथ हैं, गज़वे खंदक का मौका है, एक सहाबी आते हैं और पूछते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत भूख लगी है, अल्लाह के नबी फाके से, अल्लाह के नबी देखिए पेट पे पत्थर बांधा है,
और अल्लाह के नबी सल्लम गज़वा अल्लाह के लिए जिहाद के लिए निकले हुए, अल्लाह के लिए जिहाद के निकले हुए। हमें तो अगर कोई दीन का काम करना होता है, मैं अपनी और आपकी मिसाल देता हूँ, आप जिस जमात से, जिस गुरोह से, जिस मसलक से, जिस तंजीम से, जिस किसी के साथ भी वाबस्ता हैं, आपसे कहें जी मस्जिद में, मिसाल के तौर पे इस मस्जिद में राशन की तकसीम करनी है, इस मस्जिद में कोई प्रोग्राम मुनक्किद करना है, तो मस्जिद वालों को परेशानी ये लग जाती है, जितने साथी हमारे साथ काम करेंगे इनको खाना तो देना है ना, अगर खाना नहीं देंगे और मैं काम के लिए सुबह से शाम खड़ा हूँ, यहाँ ठंडा पानी ना मिले, चाय ना मिले, खाना ना मिले, तो मैं कहूँगा यार ये कोई तरीका है, आपने हमें काम के लिए सुबह से शाम को लाए, खाना नहीं खिला सकते आप, एक बर्फ़ नहीं डलवा सकते आप ठंडे पानी की। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा पत्थर बांध के खड़े, अल्लाह के लिए जान और माल सब कुछ देने को तैयार है। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि हमने तुमसे जन्नत का सौदा किस चीज़ के अवज़ किया, तुम्हारी जान और तुम्हारा माल दोनों के अवज़ किया। अगर अल्लाह के दीन के लिए काम कर रहे हैं तो ये मत सोचें कि जी मैंने तो अपना टाइम दे दिया तो अब मुझे तो VIP स्टेटस मिलना चाहिए, खाना मिलना चाहिए, ठंडा पानी मिलना चाहिए, दो वक्त की चाय मिलना चाहिए, उसके बाद को मुआवजा भी मिलना चाहिए। अगर मिलता है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं मिलता तो बदला इनसे नहीं, बदला मस्जिद वालों से नहीं, बदला अल्लाह से तलब करें और दुआ करें अल्लाह से कबूलियत की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप आजमाइशें देखें, अल्लाह के नबी सल्लम अल्लाह के दीन की दावत देते हैं और मुशरिकीन मक्का आपके ऊपर उजड़ी डालते हैं, आपको बुरा भला कहते हैं, जादूगर, काहिन और पता नहीं क्या क्या आपको कहते हैं, और आपको आके ऑफर करते हैं कि अगर आपको औरत चाहिए तो औरत दे देते हैं, माल चाहिए तो माल दे देते हैं, मनसब चाहिए तो मनसब दे देते हैं, बस अपनी ये दावत देना छोड़ दो। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लम तमाम चीज़ों के बावजूद, अल्लाह के नबी की बेटियों को तलाक दे दी गई, अल्लाह के नबी सल्लम के महबूब चाचा के सीने को निकाल कर चबाया गया, अल्लाह के नबी सल्लम के साथियों को शहीद कर दिया गया, अल्लाह के नबी सल्लम के तीनों बेटे उनके सामने चले गए, कभी अल्लाह से शिकवा नहीं किया, अल्लाह मैं तो तेरा नबी हूँ, मैं तो तेरे रसूल, अल्लाह मेरा वारिस तो छोड़ देता। अल्लाह के नबी सल्लम की तीनों बेटियाँ आपके सामने चली गईं फातिमा के अलावा, लेकिन अल्लाह के नबी ने कोई शिकवा नहीं किया। अल्लाह के नबी अपने आखिरी वक्त में भी घिसटते हुए जा रहे हैं कि नमाज के लिए जाना है और अपनी आखिरी वसीयत भी करते हुए जा रहे हैं, अस्सलाम अस्सलाम, ये नमाज हमारी जन्नत और जहन्नम का फैसला करने वाली है। जो कुरान करीम में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ डायलॉग मकालमात हमारे सामने रखे हैं, शैतान का मकालमा, आदम का मकालमा, अम्बिया के मकालमात, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जन्नती और जहन्नमियों के मकालमात भी नकल फरमाए, जिनमें से एक डायलॉग का मकालमा अल्लाह ताला ने सूरह मुद्दसर में नकल फरमाया। जन्नत के दराजात हैं, जहन्नम के तहखाने हैं, दरकात हैं, जो जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे और जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे तो जन्नती ऊपर से झाँकेंगे, क्योंकि जहन्नम से आवाज़ें आ रही होंगी, चीखने की, रोने की, जलने की, चीखों पुकार की, उनकी कोई मदद नहीं की जाएगी। वो झांकेंगे और देखेंगे कि अरे ये तो वो लोग थे दुनिया में जो हमारे साथ होते थे, ये जहन्नम में क्या कर रहे हैं, जल रहे हैं। और फिर वो उन लोगों को आवाज़ देकर कहेंगे माँ सलककुम फी सकर, तुमने दुनिया में क्या किया भाई, क्या काम करते रहे जो तुम इस जलने वाली आग के अंदर डाल दिए गए। और वो जहन्नमी जो जहन्नम की आग के अंदर होंगे, वो जहन्नमी जो जहन्नम की आग के अंदर जल रहे होंगे, अल्लाह ताला हम सबको बचा ले, अल्लाह ताला हम सबको जहन्नम से बचा ले और जहन्नम की आग से भी बचा ले। वो क्या अपना कसूर बताएंगे, सबसे पहला कसूर, अपना सबसे पहला गुनाह। कालू, वो कहेंगे लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे, हम नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे। सबसे पहला कसूर अपना वही बताएंगे, हम नमाज पढ़ने वालों में से नहीं, अल्लाह हमें नमाज पढ़ने वालों में शामिल कर दे, अल्लाह हमें इस तरह इस वक्त मस्जिद में लोग खड़े हैं, अल्लाह हमारी नमाजों में भी ये तादाद हमें दिखा दे, ये ईमान की गैरत हमें दिखा दे अल्लाह। और जिस दिन ये ईमान की गैरत हमारी मस्जिदों में नज़र आएगी, उस दिन दुनिया की कोई ताकत हमारे आगे नहीं खड़ी हो सकती, क्योंकि ये ईमान है जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया व अंतुम अलऊना इन कुंतुम मोमिनीन, तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम ईमान वाले होगे। ये नमाज हमारा ईमान तो जाहिर करती है कि अपना कारोबार, अपना आराम, अपना घर, अपना सब कुछ छोड़कर नमाज के वक्त अल्लाह के दीन की अजान सुनकर, नमाज की अजान सुनकर हम मस्जिद में आके खड़े जाएँ, अल्लाह के आगे सजदे में गिर जाएँ।
यही तो ईमान है। और ईमान कहते किसको है? इसी तरह हम में से लोग अक्सर ये सवाल करते हैं कि भाई मुनाफिक कौन होता है, मुनाफिक की निशानियां क्या होती हैं। हमारा तो वैसे हाल ये है कि हम अपने अलावा सबको मुनाफिक समझते हैं, और सहाबा का हाल ये था कि वो सबके अलावा अपने आप की आपके निफाक की फिक्र में रहते थे। इसलिए हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु, उमर बिन ख़त्ताब कौन है? उमर बिन ख़त्ताब वो हैं जिनके बारे में अल्लाह के नबी फरमाया उमर फिल जन्ना, उमर जन्नत में है। जिनके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मेरे बाद कोई नबी होता, लौ काना नबी बादी, अगर मेरे बाद कोई नबी होता, लखाना उमर, वो उमर होते। उमर बिन ख़त्ताब कौन है जिनके बारे में अल्लाह के नबी फरमाया उमर जिस गली में आते उस गली से शैतान भाग जाता। और ये बातें सब करके अल्लाह के नबी सल्लम चले गए, ये सारी बातें करके अल्लाह के नबी सल्लम दुनिया से चले गए, दीन मुकम्मल हो गया। और उमर जानते हैं कि अब इसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी, उसके बावजूद उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु, उसके बावजूद उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु के पास जाते हैं, जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिकीन के नाम बताए थे। और जाके हुज़ैफ़ा से पूछते हैं, हुज़ैफ़ा क्या मेरा नाम, क्या तुम मुझे मुनाफिकीन के नाम बता सकते हो? हुज़ैफ़ा कहते नहीं, ये तो अल्लाह के नबी का राज है, मैं तो नहीं बता सकता। अच्छा फिर हुज़ैफ़ा मुझे इतना बता दो, इतना बता दो कि क्या मेरा नाम उन मुनाफिकीन में तो नहीं है? इसलिए मैंने आपसे कहा ना कि सहाबा इसलिए सहाबा नहीं थे कि वो अल्लाह के नबी के ज़माने में पैदा हुए थे, उन्होंने अल्लाह के नबी को देखा था, इसलिए सहाबा नहीं थे। सहाबा असल में अपने ईमान की बुनियाद पर थे, अल्लाह ताला ने उनको अपने नबी की सोहबत के लिए चुना था। ये हाल है सहाबा का। और याद रखें कि अगर आपने ये सोचना है और समझना है और देखना है कि आप मुनाफिक हैं कि नहीं, आपके अंदर निफाक है कि नहीं, तो मैं आपके सामने अल्लाह के नबी सल्लम की हदीस रखता हूँ जिसमें अल्लाह के नबी फरमाया इन असखल सलाती अलल मुनाफिक, बेशक सबसे भारी नमाज जो मुनाफिक पर होती है, अलल मुनाफिकीन मुनाफिकीन पर होती है, सलातुल इशाई व सलातुल फजरी, वो इशा की नमाज और फजर की नमाज। अगर आप चेक करना चाहते हैं कि आप मुनाफिक हैं कि नहीं, या अल्लाह ताला रहम फरमाए आपके अंदर निफाक है कि नहीं, तो चेक कर लीजिए सुबह फजर की नमाज में आने की आपकी तड़प कितनी है, आपकी तड़प कितनी है कि आप सुबह फजर की नमाज के लिए मस्जिद आएंगे। चेक कर लीजिए, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अपना रूटीन चेक कर लीजिए कि फजर की नमाज के लिए आपकी कितनी फ़िक्र है। जिसको फ़िक्र होती है वो मुनाफिक नहीं होता, और जिसको फ़िक्र नहीं होती उसके बारे में अल्लाह के नबी फरमाए ना असकल सलाती अलल मुनाफिकीन, मुनाफिकीन पर सबसे भारी नमाज सलातुल इशा व सलातुल फजर, इशा की नमाज और फजर की नमाज है। अल्लाह ताला हम सबको इशा और फजर की नमाज और तमाम नमाज़ें मस्जिद में अदा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। ये है नमाज की अहमियत। और इसके अलावा इतने अदिल्ला दलाइल कुरान और सुन्नत के अंदर मौजूद है कि एक घंटा भी मैं आपके सामने बात करूं तो वे दलाइल ख़त्म नहीं होंगे, वो वाक़यात ख़त्म नहीं होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी नमाज को कायम करने और नमाज को पाबंदी से अदा करने की तौफीक अता फ़रमाए। आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين أما بعد। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम नमाज पढ़ना चाहते हैं, लेकिन नमाज बाकायदगी से पढ़ने वाले, मुस्तकिल मिजाजी से पढ़ने वाले, शौक़ से पढ़ने वाले कैसे बने? उसके लिए मैं आपके सामने तीन चीज़ें रखता हूँ। सबसे पहली चीज़, अपना ताल्लुक़, अपना वक़्त उन लोगों के साथ गुजारिए जो नमाज़ पढ़ने वाले। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुरान करीम के अंदर दुआ आती है, फरमाते रब जअलनी मुकीमस सलाती व मिन ज़ुर्रियती, ए अल्लाह मुझे बना दीजिए नमाज के कायम करने वालों में से, व मिन ज़ुर्रियती और मेरी औलाद को भी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद के लिए नमाज की दुआ क्यों की? सबसे पहली बात, क्योंकि नमाज की अहमियत है। दूसरी बात, इब्राहिम अलैहिस्सलाम चाहते हैं कि मैं जन्नत में जाऊँ तो मेरी औलाद भी जाए, और जन्नत में कौन जाएगा? जैसा कि मैंने आपके सामने फर रखी बात, मा सलकक फी सकर, क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन,
इन बैन रजुली व शिर्क वल कुफरी तरकुस सला। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बात की। तीसरी वजह, इंसान अपना सबसे ज़्यादा वक्त किन लोगों के साथ गुजारता है? अपने घर वालों के साथ गुजारता है। अगर घर वाले भी नमाज़ पढ़ने वाले होंगे, घर वालों के अंदर भी नमाज का शौक होगा, तो घर के अंदर भी फिक्र यही होगी, भाई जोहर का टाइम हो गया, भाई असर का टाइम हो गया, भाई मगरिब का टाइम हो गया, भाई ईशा का टाइम हो गया, ईशा पढ़ी कि नहीं पढ़ी बेटा, फजर पढ़ी कि नहीं पढ़ी बेटा, उठो उठो फजर निकल जाएगी, यही बातें घर के अंदर चलेंगी। ना ये कि घर वाले, पूरे घर वाले फजर की नमाज निकल रही है सो रहे हैं, अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं, अपना दिन नहुसत से स्टार्ट कर रहे हैं, सारे घर माँ बाप भी सो रहे हैं, बच्चे भी सो रहे हैं, मुलाजिम भी सो रहे हैं, सब सो रहे हैं, ऐसे नहीं। सबसे ज़्यादा इंसान अपना वक्त गुजारता है अपने घर वालों के साथ। फिर इसी तरह अपने ऐसे अपने दोस्त भी बनाइए, तो ऐसे दोस्त बनाइए जो नमाज़ पढ़ने वाले हों, जो नमाज की फ़िक्र करने वाले हों। अगर आप हकीकत में, अगर आप हकीकत में अल्लाह के नबी सल्लम की वसीयत पर अमल करना चाहते हैं, आप हकीकत में अल्लाह के नबी सल्लम के उस्वे पर अमल करना चाहते हैं, आप हकीकत में अपने आप को जहन्नम और निफाक से बचाना चाहते हैं, तो अपने घर वालों को और अपने दोस्तों को ऐसा बनाइए, ऐसा रखिए कि जो नमाज पढ़ने वाले और नमाज का शौक रखने वाले हैं। नंबर दो, अपनी नमाजों की हिफाजत कीजिए। नमाजों की हिफाजत की मुराद क्या है? देखिए, जब शैतान हमारे ऊपर हमला करता है, और अब इंसान है और इंसान का ईमान बढ़ता भी है घटता भी है, शैतान की कोशिश यह है कि वह हमें नमाज से रोके, वह हमें नमाज से दूर कर दे। इसीलिए हम देखते हैं कि शैतान की कोशिश पहले ये होती है कि वह हमें नफली नमाजों से दूर करे, फिर सुन्नत नमाजों से दूर करे, और फिर फर्ज नमाजों से दूर करे। तो अगर हम सिर्फ हो फर्ज नमाज पढ़ने वाले, सुन्नतों का भी हम एहतमाम ना करें, नफली नमाजों का भी हम एहतमाम ना करें, तहज्जुद का भी हम एहतमाम ना करें, तो जैसे ही शैतान हम पे हमला करेगा और हमारा ईमान कमज़ोर होगा, हमारी फर्ज नमाजी भी रहना छूटना शुरू हो जाएंगी। लेकिन अगर हम हर वक्त ये कोशिश करें कि नहीं, हमें अपनी सुन्नतें रातबा जो 12 सुन्नत दिन की, वो भी लाजमंद पढ़नी है, हमने लाजमंद इशराक की नमाज़ पढ़नी है, हमने लाजमंद तहज्जुद की नमाज़ पढ़नी, चाहे दो रकत पढ़ लें, तो जब शैतान का अटैक भी होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी नफली नमाजों पर होगा। कुछ दिन हम नफली नमाजें को छोड़ देंगे, जैसे ही अल्लाह ताला हमें ईमान में मजबूती देगा, दोबारा हम नफली नमाजें शुरू कर देंगे, हमारी फ़र्ज़ पर जो है वो तकलीफ़ नहीं होगी, हमारी फ़र्ज़ में कमी नहीं आएगी। लेकिन अगर आपने अपने आम रूटीन में ही सिर्फ फ़र्ज़ की फ़िक्र की और सुन्नतों को नफिल को छोड़ दिया, तो जब शैतान अटैक करेगा तो सबसे पहले हमारी फ़र्ज नमाजें जो, उस पर असर आएगा उसका। तो ये शैतान के साथ हमारा मुकाबला मुस्तकिल है, याद रखें, मुस्तकिल है। कोई लम्हा ऐसा नहीं होगा कि शैतान हमें छोड़ दे, वो लगा है हमारे पीछे, और सबसे पहले वो हमारी नमाज के ऊपर अटैक कर रहा है। तीसरी चीज़, अपनी नमाजों को एहतमाम के साथ पढ़ें, खुशूखुजू के साथ पढ़ें। यानी नमाज का वक़्त है तो ये नहीं कि बिल्कुल जमात शुरू होते वक्त आप मस्जिद में पहुँचें, बल्कि जमात शुरू होने से 2-4 मिनट 5 मिनट पहले पहुँच जाइए। आप ख़ुद देखेंगे कि अगर आप तेज़ी से भागते हुए नमाज के लिए आ रहे हैं, नमाज शुरू हो गई, आपको फ़िक्र है भाई इमाम साहब रुकू में ना चले जाएँ, तो जब आप नमाज में आएंगे आपको नमाज में लुत्फ़ नहीं आएगा। लेकिन अगर आप नमाज शुरू होने से 5 मिनट पहले आ जाएंगे, 2 मिनट पहले आ जाएंगे, सुकून से आके बैठेंगे, या 2 रकात तहय्यतुल मस्जिद पढ़ लेंगे, या थोड़ी सी दुआएं मांग लेंगे, तो जब आप नमाज में खड़े होंगे तो बड़े सुकून से खड़े होंगे, बड़े खुशूखुजू के साथ खड़े होंगे, और फिर जो नमाज आप पढ़े हैं उस नमाज का माना, उस नमाज का मफहूम, उस नमाज की दुआओं का तर्जुमा पढ़ें और उसको अपने जहन में रखें, आपकी नमाज का लुत्फ ही कुछ और हो जाएगा। आप हकीकत में ये कहेंगे, जैसा कि हमें सलफ़ सालेहीन से कौल मिलता है कि जब अल्लाह ताला का कलाम सुनना चाहते थे वो, तो कुरान करीम की तिलावत करते थे कि अल्लाह का कलाम हम सुनते हैं, अल्लाह हमसे बातें कर रहे हैं, और जब वो अल्लाह से कलाम करना चाहते थे तो नमाज में खड़े हो जाते थे और अल्लाह से कलाम करते थे, कुरान पढ़ते थे, दुआएँ पढ़ते थे और अपने रब से कलाम करते थे, मनाजात करते थे। तो ये जब ही हासिल होगा जब इंसान वक्त निकाल कर नमाज से पहले मस्जिद आएगा, वक्त निकाल कर वो खुशूखुजू के लिए अपनी नमाजों को समझेगा और पढ़ेगा। तो ये नमाज इंतहाई अहम चीज़ है। इस नमाज के बग़ैर एक मुसलमान का ईमान सलामत नहीं है, इस नमाज के बग़ैर हमारी जन्नत का उसूल तकरीबन नामुमकिन है। क्योंकि याद रखिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अव्वला मा युहासबु बिल अब्द यौमल क़यामति अस्सला, सबसे पहला सवाल क़यामत वाले दिन जो अमाल के अंदर अल्लाह ताला हमसे करेंगे
वो होगा नमाज के बारे में। फ़ाइन सलोहत, और जिसकी नमाज सही हो गई, फ़कत अफलहा व अनजहा, वो फला पा गया और कामयाब हो गया। वह इन फसदत, और जिसकी नमाज ज़ाया हो गई, ज़ाया से मुराद गलत तरीक़े से पढ़ी, ज़ाया से मुराद बाकायदगी से नहीं पढ़ी, ज़ाया से मुराद कभी पढ़ी कभी नहीं पढ़ी, ज़ाया से मुराद बिला खुशू व खुजू पढ़ी, फ़कत ख़ाबा व ख़सरा, वो तबाह और बर्बाद हो गया। अल्लाह ताला हम सबको क़यामत की व आखिरत की तबाही बर्बादी से बचा ले। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दुनिया आखिरत की कामयाबी नसीब फरमा दे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें पांच वक्त की नमाज बाद जमात मस्जिद में खुशू खुजू के साथ अदा करने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी नमाजों के अंदर लुत्फ अता फरमा दे, नमाजों के अंदर हमारी आँखों की ठंडक, रूह की ठंडक नसीब फरमा दे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान तकलीफों परेशानियों का शिकार, अल्लाह ताला तमाम लोगों की तकलीफ परेशानियों को दूर फरमा दे। ए अल्लाह, जो लोग परेशान हाल हैं उनकी परेशानी को दूर फरमा दे। अल्लाह जो तंगदस्त हैं तंगदस्ती को दूर फरमा दे। अल्लाह जो माशी परेशानियों का, कारोबारी परेशानियों का शिकार है उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे। ए अल्लाह हमारे मुल्क पाकिस्तान पर रहम फरमा दे। ए अल्लाह हमारे हुक्मरानों को अक़्ल सलीम अता फरमा दे। ए अल्लाह इनको अच्छे अखलाक अता फरमा दे। ए अल्लाह इनको अपनी जो अल्लाह आपने इनको जिम्मेदारियाँ दी हैं कानून साजी की, अल्लाह इनको कानून साजी कुरान और सुन्नत के मुताबिक करने की तौफीक अता फरमा दे। ए अल्लाह हमारे शहर कराची की हिफाजत फरमा दे। या अल्लाह ये शहर यतीम है, अल्लाह ये शहर बर्बाद हो रहा है, अल्लाह इस शहर को बर्बादी से बचा ले। अल्लाह इस शहर को इस यतीमी से बचा ले, और इस शहर को यतीमी से बचाने के लिए हम सब किरदार अदा कर सकते हैं, हम सब अपना काम अदा कर सकते हैं। अल्लाह हम सबको भी शहर को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए तौफीक अता फरमा दे। ए अल्लाह हमें नेक औलाद बना दे, नेक औलाद अता फरमा दे। ए अल्लाह हमारी औलादों को हमारी आँखों की ठंडक बना दे। ए अल्लाह हमें अपने माँ बाप की खिदमत करके जन्नत हासिल करने वाला बना दे। ए अल्लाह हमें अपने माँ बाप के लिए सदका जारिया बना दे, हमारी औलादों को हमारे लिए सदका जारिया बना दे। ए अल्लाह जिनके घरों के अंदर झगड़े हैं, परेशानियाँ, झगड़े परेशानियों को दूर फरमा दे। ए अल्लाह हमारी जो बहनें बेटियाँ रिश्तों के इंतजार में, अल्लाह उनके लिए नेक सवाल रिश्ते भेज दे। ए अल्लाह जो ब्याह चुके उनके घरों के अंदर खुशियाँ अता फरमा दे। ए अल्लाह, ए अल्लाह हम तमाम मरीजों को शिफाए कामिल आजला अता फरमा दे। बहुत सारे लोगों ने दुआओं की दरख्वास्त की, अल्लाह तमाम लोगों को शिफाए कामिल आजला अता फरमा दे। अल्लाह इस कोरोना की बीमारी से अल्लाह हम सबको नजात दे दे। या अल्लाह परेशान हो गए, अल्लाह आपके घर के दरवाजे हमारे लिए बंद हो गए, ए अल्लाह रिश्तेदारों से नहीं मिल सकते, अल्लाह हमारी आज़ादी ख़त्म हो रही है, अल्लाह हमें इस मूजी बीमारी से नजात दे दे। अल्लाह हम सबको आफियत अता फरमा दे। ए अल्लाह जो लोग हालत ईमान में दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, उनकी मगफरत फरमा दे। अल्लाह हम सबको जब तक जिंदा हालत इस्लाम पर जिंदा रख दे, हमारा खात्मा हालत ईमान पर हमारा खात्मा हो। ए अल्लाह हमारी दुआ को कबूल फरमा ले। अल्लाह हमें हलाल तैयब रिस्क अता फरमा दे। ए अल्लाह हमें हमारे तमाम मामलात के अंदर अल्लाह बरकत अता फरमा दे। ए अल्लाह हमें शुक्रगुजार बंदा बना दे, पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ने वाला बना दे, बाकायदगी से कुरान करीम की तिलावत करने वाला बना दे। ए अल्लाह नफली रोज़े नफली सदक़ात करने वाला बना दे। ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह हमारी ख़ताओं को दरगुज़र फरमा दे। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान व ईता इज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फहशाई वल मुनकर बग़्ज़ यईज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अक़िमिस सलाह।